चलिए दोस्तों, आज मैं आपको काढ़ा कैसा बनाना सिखाता हूँ। ये है सौंठ, या फिर आप इसके बदले में अदरक भी ले सकते हो। ये है गुड़, ये है सौंफ, ये है पट्टा, दालचीनी, इलायची, लौंग और एक काली मिर्च, और ये है शहद। थोड़ा सा पानी बाउल में ले लीजिए। ये मैं 3 लोग के लिए बना रहा हूँ, उतना सा पानी लिया हूँ। थोड़ा ज़्यादा लीजिए और ये फ्लेम ऑन कर दीजिए। अब आपको ये ले लेना है। इसके अंदर अदरक और सभी चीज़ें डालकर इसको अच्छा सा फाइन पाउडर बना देना है। फाइन पाउडर अभी इसमें मिला दीजिए और फ्लेम को थोड़ा सा हाई कर दीजिए। अभी थोड़ा सा मिंट लीव्स जो है पुदीना लीजिए और नींबू रेडी रखिए। थोड़ा सा उबाल आने लगा तो आप लोग मिंट लीव्स डाल दीजिएगा इसमें, और सर्विंग के वक्त हम लोग नींबू डाल देंगे। फिर इसका टेस्ट भी लाजवाब हो जाएगा और काढ़ा भी पिएंगे। लो फ्लेम पर हमें इसे 15 मिनट के लिए छोड़ देना चाहिए। 15 मिनट तक पकने के बाद थोड़ा सा इसकी क्वांटिटी कम हो जाएगा, यानी कि कॉन्सेंट्रेटेड बन जाएगा। सर्विंग करने से पहले इसके अंदर नींबू डाल दीजिएगा निचोड़ के। और ये जो है हमारे गले के लिए बहुत अच्छा है, और साथ ही साथ ये हमारे इम्यून बूस्ट करने के लिए भी काम आएगा। कप में इसी तरह सर्व कर लीजिएगा, मस्त मज़े लेते हुए पी लीजिएगा।